पिन। तो गाइस ये सबसे पहले इसकी पिन निकालनी पड़ती है, ये छोटी सी पिन है भाई। तो हेलो गाइस, कैसी है हमारी यूट्यूब फैमिली। आई होप कि आप सब अच्छे होने चाहिए भाई। आज का भाई ब्लॉग है वो मैं घर में शूट करने वाला हूँ भाई, बाइक के भाई डिस्क पैड के ऊपर है भाई कि बाइक के डिस्क पैड कैसे डालते हैं भाई। तो मैं आपको आज पूरी वीडियो दिखाऊंगा। और सबसे पहले आप मुझे कमेंट करके बताओ कि मेरी यूट्यूब फैमिली कैसी है, सब अच्छे और अच्छे होने चाहिए भाई, मेरी यही आशा है। तो चलो गाइस मैं दिखाता हूँ आपको वीडियो, आगे फुल वॉच करना भाई वीडियो। मैंने डिस्क पैड ला दिया। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि आप भी आपकी बाइक कोई भी हो तो घर में कैसे उसके डिस्क पैड चेंज कर सकते हो। तो गाइस मिलते हैं सीधा आगे। गाइस ये ले लिया हमने डिस्क पैड। तो उसके बाद हमें कुछ नहीं करना पड़ेगा भाई, इसको डिस्क पैड निकाले हमने आराम से यहाँ से, और ये पिन निकालनी है भाई। पिन निकाली तो भाई पिन निकाल के एक पेचकस लेके ना पेचकस से यहाँ से इनको इंस्टॉल करना भाई पूरा सही तरीके से। तो वही फिर फिट करने हैं भाई। तो गाइस करते हैं फिट आगे। चाहिए एक स्क्रू ड्राइवर भाई, तो ये हमने ले लिया। तो भाई सामने हमारी बाइक लगी है, तो ये है इसके डिस्क पैड। तो सबसे पहले गाइस आपको ना क्या करना पड़ेगा कि जो उसका डिस्क पैड का भाई क्लिपर होता है ना भाई, पिस्टन, जैसे पिस्टन को भाई पीछे करना पड़ेगा थोड़ा सा। तो गाइस ये सबसे पहले इसकी पिन निकालनी पड़ती है, ये छोटी सी पिन है भाई। डिस्क पैड निकालते हैं, देखते हैं कौन सी डिस्क पैड है। अभी देखते हैं कि बराबर है ना भाई, ये वाले अलग तो नहीं दे दिए भाई। आप देख सकते हो ये पुराने वाले थे, ये कितने किस्से हैं भाई, ये देखो। और ये नए वाले भाई पूरे, ये पूरे नए वाले हैं भाई। तो गाइस आप देख सकते हो ये नए वाले हैं पूरे, ये पूरे नए वाले डिस्क पैड है भाई। ये देखो कितने ज़्यादा मोटे हैं भाई। और ये पुराने वाले थे गाइस, ये देखो ये क्या रह गए थे, पूरे ख़त्म ही हो गए थे भाई। तो चलो अभी इनको निकालते हैं बाहर, तो करते हैं नए इंस्टॉल भाई। करने का तरीका देखो भाई गाइस, पूरा ये देखो ऐसे लिया मैंने डिस्क पैड को और यहाँ से ऐसे घुसाया धीरे धीरे भाई। इसका कट होता है, कट यहाँ से आपको दिख जाएगा कट पूरा, ये ऊपर से ये देखो ये कट है भाई। ये कट में हमने ये नए डिस्क पैड इंस्टॉल कर दिए भाई, ये आप देख सकते हो भाई आराम से। ये देखो पूरे नए वाले भाई फिट हो गए हैं। अब इनकी टेस्ट ड्राइव लेके देखूंगा भाई, उसके बाद मेन होता है। तो गाइस मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक शेयर कर देना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो वीडियो को लाइक शेयर पक्का करना यार, सपोर्ट करो भाई को ज़्यादा से ज़्यादा भाई। मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय श्री राम।